कभी ऐसा मत सोचना महापुरुषों के प्रति। बड़े बड़े साधु महात्मा ऐसे रोग से पीड़ित, ऐसे भयंकर कष्ट से पीड़ित, तो शरीर छोड़ रहे हैं, तो दुर्दशा है क्या उनकी? रामकृष्ण परमहंस जी के गले में कैंसर, बड़े बड़े संतों को दुर्दशा है क्या? यही देखना है हमको, यही देखना। अनंत जन्मों का पन्ना साफ अब छोटा छोटा ऐसे फटाफट भुगा कर भगवान अपने जनों को धाम में बुला लेते। अकाल मृत्यु पापियों की होती है, नीच पुरुषों की होती है, कुकर्म करने वालों की होती है, महात्माओं की थोड़ी होती है। चाहे सांप काट ले, चाहे आग में जल जाए, चाहे समुद्र में